बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मोहम्मद सईद आपके साथ ग्रीन लाइन एक्सप्रेस एसी स्टैंडर्ड के फेयर्स शेयर कर रहा हूँ। ये फेयर्स 18 जुलाई 2025 को रिवाइज्ड किए गए थे। इसके अलावा एसी स्टैंडर्ड की तमाम तफसीलात शेयर की जाएंगी आपके साथ इस वीडियो में। वीडियो के एंड तक आप मेरे साथ रहिएगा और इससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर लें। 5 अप ग्रीन लाइन एक्सप्रेस के कराची से इस्लामाबाद के दरमियान 7 स्टॉपेजेज हैं, जिनकी तफसील कुछ इस तरह से है। पहला हैदराबाद और दूसरा रोडी, बहावलपुर, खानेवाल, लाहौर, चकलाला और रावलपिंडी। रोडी, खानेवाल और लाहौर में इस ट्रेन का स्टॉप जो है वह 20-25 मिनट से ज़्यादा होता है, जबकि 6 डाउन ग्रीन लाइन एक्सप्रेस के इस्लामाबाद से कराची तक 8 स्टॉप हैं। तमाम स्टॉप्स की तफसील 5 अप के मुताबिक है, बस एक ड्रिग रोड का इजाफी स्टॉप दिया गया है। व्यूअर्स, स्क्रीन पर आप 5 अप ग्रीन लाइन एक्सप्रेस के फेयर देख रहे हैं। ये 1 पर्सन फेयर हैं जो कि मुख्तलिफ डेस्टिनेशन के लिए दिए गए हैं। हैदराबाद के लिए फेयर 2300 रुपये, जबकि रोडी 4450, बहावलपुर 7500 और खानेवाल 8600 रुपये। लाहौर के लिए 10600, जबकि रावलपिंडी के लिए 11150। ये फेयर 18 जुलाई को रिवाइज किए गए थे। चकलाला और मारगला यानी इस्लामाबाद के फेयर रावलपिंडी के मुताबिक ही चार्ज किए जाते हैं। ये फेयर जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, ये 10 से 65 साल के अफराद के लिए हैं। 1 से 3 साल के बच्चों का फेयर चार्ज नहीं किया जाता, जबकि 3 से 10 साल के बच्चों का तकरीबन हाफ चार्ज किया जाता है। वीडियो में एंड तक आप मेरे साथ रहिएगा, ये जान सकेंगे आपके इन फेयर्स में पैसेंजर्स को क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलती हैं। ग्रीन लाइन एक्सप्रेस की रिजर्वेशन आप राब्ता ऐप से ऑनलाइन कर सकते हैं, जबकि रेलवे स्टेशन पे भी ये सहूलत मौजूद है। ऑनलाइन रिजर्वेशन से आपने देखा होगा कि बाज़-औक़ात शहरों के फेयर बहुत ज़्यादा आ रहे होते हैं, तो वो डेस्टिनेशन किसी और शहर से शो किया जा रहा होता है, इसलिए फेयर ज़्यादा होता है। इसे आप कोटा सिस्टम भी कह सकते हैं। स्क्रीन पर आप 6 डाउन का दूसरा रैक देख रहे हैं। एक रैक आपने इस वीडियो के आगाज में देखा है। जब ट्रेन रिस्टोर की गई थी उस वक्त इनकी हालत काफ़ी अच्छी थी, मगर आजकल जो लोग अपना ट्रैवल एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं, काफ़ी शिकायत देखने में आ रही हैं। जो फेयर्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, इसमें बेडिंग की सहूलत मौजूद होती है। ग्रीन लाइन का जब आगाज़ हुआ था तो उस वक्त पाकिस्तान रेलवे ने ये कोचेज़ चाइना से इम्पोर्ट की थी, जो कि CRRC कंपनी ने बनाई थी सन 2022 में। व्यूअर्स, ग्रीन लाइन की तमाम कोचेज़ को अगर देखा जाए तो मेरी पसंदीदा जो कोचेज़ हैं वो यही हैं, एसी स्टैंडर्ड कोचेज़। इन कोचेज़ का एयर कंडीशन बहुत अच्छा काम करता है, जबकि मोबाइल चार्जिंग पॉइंट भी हर सीट के साथ अवेलेबल होते हैं। मैं जब कभी भी ग्रीन लाइन की कोचेज़ की रिकमेंडेशन करता हूँ तो वो एसी स्टैंडर्ड की हैं, जिनमें सफ़र किया जा सकता है, और मेरी फेवरेट जो बर्थ है वो सेंटर की है। व्यूअर्स, वो जब आप ट्रैवल करेंगे तो आपको पता चलेगा कि सेंटर की बर्थ मैंने क्यों रिकमेंड की है। और अगर मौसम सरमा हो तो इकानमी क्लासेस की कोचेज़ भी बहुत अच्छी हैं। इस टिकट में शामिल बिजनेस क्लास के हर पैसेंजर्स को ये कम्प्लीमेंट्री किट दी जाती है। 5 अप ग्रीन लाइन एक्सप्रेस का डिपार्चर टाइम कराची से रात 10 बजे का है, जबकि 6 डाउन ग्रीन लाइन एक्सप्रेस मारगला रेलवे स्टेशन से दोपहर 3 बजे कराची के लिए रवाना होती है। 5 अप ग्रीन लाइन जब कराची रेलवे स्टेशन से रात 10 बजे रवाना होती है तो वेलकम ड्रिंक दिया जाता है पैसेंजर्स को। रोडी रेलवे स्टेशन गुजरने के बाद तकरीबन
तकरीबन 7 बजे ब्रेकफास्ट दिया जाता है, जिसमें 2 ब्रेड स्लाइस, मक्खन, जैम वगैरह होते हैं और उसके साथ स्पेशल कागजी आमलेट है जो कि सिर्फ ग्रीन लाइन के ही लोग बना सकते हैं, और हर पैसेंजर्स को साथ 1 कप चाय का मिलता है। 6 डाउन ग्रीन लाइन एक्सप्रेस के हर पैसेंजर्स को ब्रेकफास्ट में पराठा और साथ आमलेट दिया जाता है, जिसमें चाय का कप भी शामिल है। मुझ समेत दीगर पैसेंजर्स को भी यही कंप्लेन है कि इनका ब्रेकफास्ट जो है वो ठंडा होता है। अलबत्ता ब्रेकफास्ट के बाद जो चाय दी जाती है वो कदरे बेहतर होती है। 5 अप ग्रीन लाइन एक्सप्रेस के पैसेंजर्स को खाने वाले के बाद लंच दिया जाता है, जबकि 6 डाउन के पैसेंजर्स को लाहौर से रवानगी के बाद डिनर दिया जाता है, जैसा कि पिक्चर में आप देख रहे हैं, जिसमें राइस, दाल, चिकन कढ़ाई और नान शामिल है। रायता और एक गुलाब जामुन भी इसी लंच और डिनर का पार्ट है। 5 अप और 6 डाउन के हर पैसेंजर को लाहौर और इस्लामाबाद के दरमियान रिफ्रेशमेंट दी जाती है। व्यूअर्स, आप भी कमेंट्स बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा, और आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसी वीडियोस मज़ीद आपको मिलती रहें।